हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का नंबर 1 सर्विस सेंटर सूरज कंप्यूटर्स। आज ही हमारे पास एक लैपटॉप आया है। HP EliteBook 820 होता है। सेम मॉडल के दो लैपटॉप आए हैं एक ही कंपनी से। इसमें प्रॉब्लम आपको देख के बताएंगे। ये जो लैपटॉप है, पहला लैपटॉप हम इसके बारे में बताते हैं आपको कि एक बार लगा के चेक करते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। हम ये लगा रहे हैं तो आप देखोगे लाइट तो ब्लिंक हो रही है, मशीन ऑटोमेटिक ऑन भी हो रही है, पर इसमें डिस्प्ले पे कुछ नहीं आता, ये ऐसे लाइट ब्लिंक करती है। तो इसमें होता है सर्विस में भी आपकी ठीक हो जाए कि रैम वगैरह का डस्ट वगैरह हो जाती है, उसे खोल के बाद देखने के। अदरवाइज फिर आपके मदरबोर्ड में भी प्रॉब्लम होती है। हम इसी उसमें दूसरा लैपटॉप चेक करते हैं उसमें क्या प्रॉब्लम है। ये लैपटॉप अब हम दूसरा चेक करते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसमें तो हमने आपको बता ही दिया है। इसमें आप देखोगे ये डेड में ही है, इसका कोई लाइट वगैरह नहीं जलती है, तो इसके मदरबोर्ड में ही प्रॉब्लम है, क्योंकि चार्जर हमारा ओके है। हमने दूसरे लैपटॉप पे चेक कर लिया है। अगर आपके पास भी ऐसा ही लैपटॉप